हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे स्मार्ट एयर कंडीशनिंग सिस्टम के बारे में, जिसे वीआरवी या वीआरएस सिस्टम कहते हैं। ये एक एडवांस टेक्नोलॉजी है जहां एक आउटडोर यूनिट से मल्टीपल इंडोर यूनिट ऑपरेट किए जा सकते हैं, वो भी अलग अलग रूम टेम्परेचर कंट्रोल के साथ में। ये सिस्टम का फुल फॉर्म है वेरिएबल रेफ्रिजरेंट वॉल्यूम या फिर वेरिएबल रेफ्रिजरेंट फ्लो। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि ये सिर्फ जहाँ कूलिंग या हीटिंग चाहिए वहीं एनर्जी को कंज्यूम करता है, यानी एनर्जी एफिशिएंट में बेस्ट है। लॉन्ग पाइपिंग लेंथ, लो नॉइज़, फ्लेक्सिबल इंस्टॉलेशन, इंडिविजुअल कंट्रोल, स्पेस सेविंग। ये सिस्टम ऑफिस, शोरूम, बंगलो, हॉस्पिटल, होटल, इंडस्ट्री जैसी जगहों के लिए परफेक्ट सोल्यूशन है। अगर आपको चाहिए कंफर्ट प्लस सेविंग तो ये वी आर एफ इज़ द बेस्ट चॉइस।